हेलो दोस्तों, ऑनलाइन फार्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजेंद्र प्रसाद सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लोअर डिविजनल क्लर्क और जूनियर अकाउंट क्लर्क का जो है सीपीटी और टाइपिंग टेस्ट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, लेकिन अब इसका रिजल्ट कब तक आएगा और लेट क्यों हो रहा है, साथ ही दोस्तों आगे का प्रोसेस क्या होगा और आगे का जो प्रोसेस होगा किस तरह होगा, सारी चीज़ इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। राजेंद्र प्रसाद सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से संबंधित किसी भी जानकारी की पल पल की अपडेट के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सर एलडीसी जेएससी का टाइपिंग का रिजल्ट कब आएगा, इसके बारे में कुछ वीडियो बनाइए। तो चलिए इस पर जो है आज जो है बात कर ही लेते हैं कि सीपीटी का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट कब आएगा और लेट क्यों हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग इस साइट को तो अच्छी तरह पहचान ही रहे होंगे। ये वही साइट है आरपीसीएयू का मेन साइट। ठीक है, और यहाँ पर जो है सबसे पहले अपडेट यदि कोई देखने को मिल रही है तो एक ऊपर ऑफिशियल ऑर्डर है। दोस्तों मैं इसको खोल लेता हूँ। ठीक है, मैं इसको पहले से ही अपलोड कर रखा था, तो मैं इसको खोल कर दिखाता हूँ कि यह ऑफिशियल ऑर्डर क्या आया हुआ है और इस ऑफिशियल ऑर्डर के मतलब क्या हो सकते हैं, रिजल्ट में लेट क्यों हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे 7 जनवरी 2022 का ये ऑर्डर है। यहाँ पर देखिएगा, आप लोगों को दिखाई देगा 7 जनवरी 2022 का ऑर्डर है। और यहाँ पर जो है आप लोगों को नोवल कोरोना वायरस से जो है बारे में बताया गया है। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों ये जो है इसलिए बताया गया है कि यहाँ पर जो है कोरोना वायरस की वजह से सब बंद वगैरह चल रहा है। नॉन टीचिंग स्टाफ जो है 10 जनवरी 2022 तक नहीं आएंगे वगैरह वगैरह। ये सारी कहानी वहीं दिया हुआ है कि आप लोग आरटीपीसीआर टेस्ट करा के आएँ, 50% आएँ, ऐसी वगैरह। मतलब कुल मिलाकर जो यहाँ का कार्य है अभी पूरी तरह अच्छे से नहीं चल रहा है। ठीक है, तो रिजल्ट में लेट होने का ये भी एक कारण हो सकता है और हो रहा है दोस्तों कि रिजल्ट अभी इसका नहीं आ रहा है। तो इसका ये भी एक कारण है कि जो कोरोना वायरस का ये प्रकोप जो है तीसरी लहर आ चुकी है। और इस तीसरी लहर में सबसे पहले अगर कोरोना कहीं पहुंचता है तो कॉलेज और स्कूलों में सबसे पहले पहुंचता है। कॉलेज और स्कूल को अच्छी तरह कोरोना वायरस पहचानता है। ठीक है, तो सबसे पहले सरकार जो है कॉलेज और स्कूल वगैरह को बंद करती है। इस अनुसार देखा जाए तो जो आपका रिजल्ट है अभी मार्च तक नहीं आने की उम्मीद है हमें जहां तक लगता है, क्योंकि अभी कोरोना का प्रकोप बढ़ते जाएगा और पूरा फरवरी चलेगा। मार्च में कहीं ख़त्म होगा, मार्च के बाद ही कहीं रिजल्ट आने की संभावना है। पहले आ जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन हमें अपने तरफ से लगता है कि मार्च तक रिजल्ट अभी रुका रहेगा। ठीक है, क्योंकि सरकार की जो है पहली प्राथमिकता कॉलेज और स्कूलों को बंद करना है, ताकि जो एजुकेशन सिस्टम है, जो एजुकेशन सिस्टम है, इसको थोड़ा रोका जा सके, बच्चे अच्छे से पढ़ाई ना कर पाएँ। सारी अभी आप यदि मार्केट चले जाइए, पूरा भीड़ भाड़ चल रहा है, सब कुछ चल रहा है। सिर्फ अभी जो है कॉलेज स्कूल, अभी जो है स्कूल छोटे छोटे बंद किए जा चुके हैं। ठीक है, और अगली बार जो आपका नोटिफिकेशन आएगा लॉकडाउन का, उसमें सारे कॉलेज स्कूल पूरी तरह बंद कर दिए जाएंगे। तो इस तरह कहा जाए तो अभी आपका जो है रिजल्ट में लेट होने की संभावना है। दूसरी बात दोस्तों आगे का प्रोसेस क्या होगा, चलिए मैं वो दिखाता हूँ कि आगे का प्रोसेस आप लोगों का क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो है इसी का पहले का जो है खोल रखा है। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि फाइनल सिलेक्शन विल बी द मेड ऑन द बेसिस ऑफ परफॉर्मेंस इन द रिटेन एग्जामिनेशन टू बी हेल्ड एज पर शेड्यूल गिवन एबव द फर्दर ऑन क्वालिफाइंग टेस्ट, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर अकाउंट क्लर्क एंड स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ लोअर डिविजनल क्लर्क, हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग स्पीड 30 WPM। यानी यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका फाइनल सिलेक्शन जो होगा आपके रिटेन एग्जामिनेशन के साथ साथ आपका जो क्वालिफाइंग टेस्ट है सीपीटी और टाइपिंग टेस्ट इसके बाद ही होगा। और आपका रिटेन एग्जामिनेशन पर 1:3 चुना जाएगा, तो वो तो आपका चुना जा चुका है। आप जो है अब 1:3 जो है आप क्वालिफाइंग टेस्ट दे चुके हैं, स्किल टेस्ट। यहाँ पर मैंने इसका हिंदी का रखा है। यहाँ पर देखिएगा अंतिम चयन ऊपर दिए गए कार्यक्रम के अनुसार आयोजित होने वाली लिखित परीक्षा के प्रदर्शन के आधार पर किया जाएगा। आगे आहरक परीक्षा यानी जूनियर अकाउंट क्लर्क
के पद पर कंप्यूटर प्रवीणता परीक्षा के लिए लोअर डिविजनल क्लर्क के पद के लिए स्किल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। यानी आप स्किल टेस्ट में यदि पास हो जाते हैं तो आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट आपके रिटेन एग्जामिनेशन के नंबर पर बनाए जाएंगे। अब दोस्तों बात करेंगे, ये तो हो गई आपका सिलेक्शन का जो है किस तरह सिलेक्शन आपका होगा। अब यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है रिजल्ट के बाद तो आगे का प्रोसेस क्या होगा। तो दोस्तों चलिए वो चीज़ भी आपको दिखाते हैं कि आगे का प्रोसेस क्या होगा। तो दोस्तों जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तब आपका जब मेरिट बन जाएगा तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको क्या क्या चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, डॉक्यूमेंट टू बी बाउट एट द टाइम ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। पहला जो ए दिया है दोस्तों, ऑल ओरिजिनल सर्टिफिकेट अथवा डॉक्यूमेंट्स टेस्टिमोनियल्स ऑफ द एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड अदर, यानी आपके जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स हैं सब लेकर आना होगा। दूसरा है डॉक्यूमेंट्स मेंशन अपलोडेड इन द ऑनलाइन एप्लीकेशन एंड वन सेट ऑफ द सेल्फ अटेस्टेड कॉपी ऑफ ऑल दिस सर्टिफिकेट्स डॉक्यूमेंट्स टेस्टिमोनियल, यानी आपको जो भी सर्टिफिकेट हैं सबके सेल्फ अटेस्टेड कॉपी साथ में लाना होगा, ठीक है। अब देखिए, कास्ट सर्टिफिकेट बाई कैंडिडेट सीकिंग रिजर्वेशन, यदि आप रिजर्वेशन SC ST OBC अथवा EWS से आप रिजर्वेशन में हैं तो आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर चाहिए, ठीक है। एक्ट ऑर्डर द विच द कास्ट रिकॉग्नाइज्ड SC ST OBC EWS एंड द विलेज अथवा टाउन द कैंडिडेट ऑफ ऑर्डिनरी ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। इसके बाद है प्रिंटेड कॉपी ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, यानी जब आप फॉर्म भर रहे थे उस समय आपका प्रिंटेड कॉपी जो मिला था एप्लीकेशन का वो चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म अलोंग विद द सेल्फ अटेस्टेड एटलीस्ट लेटेस्ट फोटोग्राफ पेस्टेड, ठीक है। और आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म पर सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, लेटेस्ट नया फोटोग्राफ होना चाहिए। एक चीज़ और दोस्तों, आप लोग जब फॉर्म भर रहे थे तो जो जो डॉक्यूमेंट्स आप लोग अपलोड किए हैं वो भी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। इसके बाद ऑन द एप्लीकेशन फॉर्म नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी NOC चाहिए यदि आप कहीं एम्प्लॉयर हों, इस केस में आपको जो है NOC चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसका हिंदी का रखा है तो आप लोग इसको भी हिंदी में देख सकते हैं। टोटल वही बात है जो मैं बता रहा था, सारी चीज़ें वही चीज़ है, ठीक है। तो इस तरह आप लोगों का जो है अगला जो प्रोसेस होगा वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और डॉक्यूमेंट में क्या क्या चाहिए वो चीज़ें मैं यहाँ पर बता दिया हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ। तब तक लगातार बने रहिए हमारे चैनल ऑनलाइन फार्म पर। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, साथ ही जाते जाते लाइक करके जरूर जाइएगा। चलिए दोस्तों, थैंक यू।